وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بلند آواز نال پڑھی صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك یا سیدی یا حبیب اللہ. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا شفیع المذنبین وعلى آلك وصحابك یا سیدی یا رحمت للعالمین. اللہ رب العزت دی حمد و ثنا تو بعد درود و سلام بارگاہ سید الانبیاء محبوب کبریا شفیع نبی تاجدار بتحا سرور کائنات فخر موجودات باعث تخلیق کائنات صدر بزم کائنات مصدر کائنات جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وبارک وسلم عزیز القدر حاضرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گزشتہ جمعۃ المبارک نو آپ باب نے ہجرت مدینہ کے بعد ابتدائی گفتگو سماعت فرمائی. سابقہ جمعۃ المبارک نو آپ باب نے سماعت فرمائی کہ کس طرح کفار نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف سازش کی تھی اور اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تسلی عطا فرمائی کہ حبیب تسی فکر نہ کرو کہ تہاڈا رب تہانوں بچاون دیاں تدبیراں پہ فرماتا ہے. سابقہ جمعۃ المبارک نو آپ احباب نے سنیا کہ نبی پاک نے مولا علی نو اپنے بستر تے سلایا. رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے جدوں اپنے حجرے مبارک دا دروازہ کھولیا تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ حجرے دے باہر تشریف فرمان. حضرت سید میر عبد الواحد بلگرامی رحمت اللہ علیہ سبع سنابل دے اندر ارشاد فرمان دینا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ صدیق اکبر حضور دے دروازے دی چوکھٹ دے باہر بیٹھے. حضور نے فرمایا ابو بکر نے کی کہا بیو عرض کی تھی یا رسول اللہ جس دن دا تساں فرمایا کہ میں مکہ چھوڑ کے مدینے ٹر جانا ہے اس تو لے کے تے اج دی رات تک میں ایک رات بھی گھر نہیں گزاری محبوبہ ساریاں تیرے بوئے اگے بیٹھ کے گزار دتیاں نے. دیگر علماء نے لکھا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے حجرے مبارک دا جو دروازہ کھولیا کفار مکہ اپنی تلواراں میانہ چوں نکال کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے گرد محاصرہ کر کے کھڑے نے. حفیظ جلندری نے آکھیا سی کہ تلاوت سورہ یاسین کی کرتا ہوا نکلا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سورہ یاسین دی آیت مبارکہ پڑھی اپنی مٹھی مبارک وچ حضور نے مٹی لئی اور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون. یہ آیت مبارکہ جب دور پئی تو سارے سو گئے
हालांकि इस तो पहले वो ठट्ठा ते मजाक पे कर देने हंसी मजाक पे कर देने रात गुजारने सी ना ते अबू जाल सारे ने कह रहे देखो मोहम्मद किवें दी गल्लां कर देना कहते नहीं कि जेड़ा मेनो मनेगा बाग मिलनगे सरसब्ज़ और शादाब और जेड़ा मेरा इनकार करेगा ओनू दोज़ख़ विच जलना पवेगा। अबू जाल सारे नूं हसा रहे थे कह रहे देखो मुहम्मद कहते ने कि अगर तुम मैनू मन लवो तो फबे हा ना मनो तो दोज़ख़ विच सड़ोगे। वह कहते ने मर के फिर जिंदा होना है ते जिहड़ा रब नजर नहीं आउंदा उहनूं अमलां दा हिसाब भी देना ते कयामत दे दिन दोबारा जिंदा भी होना है। अबू जाल दी गल सुन के सारे हसदे ने मजाक कर रहे हालांकि अल्लाह ने कुरान मजीद विच फरमा कुल युही हल्लजी अनशाहा अव्वल मर्रा वहुवा बिकुल खल्किन अलीम। अल्लाह ने फरमा मबू तुसी फरमा दियो कि जिहड़ा रब तुहानूं पहली वार बना सकदा है वह दूसरी वार भी बना सकदा है। इस तो पहले हो ठट्ठा ते मजाक पे कर देने जब मेरे नबी ने मट्टी मुट्ठी मुट्ठी ना काफिरां वल सट्टी ना सारे सो गए। हुण सोचण वाली बात ए वे कि किसी दी अख दे अंदर इक जर्रा चला जाए ना मट्टी दा या रेत दा उनू नींद नहीं आंदी रात बेसुकूनी च गुजर जांदी अख के अंदर छोटा जर्रा या तिनका चला जाए नींद ते सुकून खत्म हो जाता है। ते नींद उदों आंदी है जदों सुकून होवे। नींद ते सुकून दा नाम है। नींद ते राहत दा नाम है। मगर हैरत ही जाए कि सरकार ने मट्टी मुट्ठी भर के उन्हां वल सट्टी उन्हां दीआं अखां विच मट्टी भी पई मगर सो गए। वजह की है अल्लाह फरमा सोने जो तू भी मट्टी डाले तो इन्हों अखा बेसुकूनी हो जाए तेरी रामत की चिट्टी चादर ते दाग लग जाता है। वो ऐसा रहमत लिल आलमीन है कि किसी की अख च मट्टी की मुट्ठी भर के पा दे भी तकलीफ नहीं आती सुकून की नींद आ जाती कौन है दिवाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हों के बिचू गुजर गए। इनामी कदर हजरत किसे काफी से मेरे नबी को देखे ही नहीं। हुन मैं पढ़ा कुरान बोलो बोलो सुभान अल्लाह बोलो नहीं इस तरह नहीं ना जिस तरह मैं चाहिए उंज दी सुभान अल्लाह बोलो जेड़ा हाथ नहीं चुकदा नाल दा बंदा सहारा कराओ जोर लगा के बोलो। अल्लाह ने इरशाद फरमाया वकुल रब्बी अदखिलनी मुदखल सिद्क واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا پروردگار نے فرمایا نبی والے دعا کرو رب میں جتھوں چلے آوا ایتھوں میرے صدق دے نال لے جاؤ جتھے جا رہے اوتھے میرے صدق دے نال لے جاؤ ربی ادخل शरीफ लेके आने रात भी एक मरतबा मेरे अबू बकर सिद्दीक शरीफ लेके आने जो हिजरत का दिहाड़ा आया हिजरत की रात मेरे नबी दोपहर में ले अबू बकर सिद्दीक से घर गए अमाया शाह फरमादिया मेरे अब्बा जान बड़े मिजाज शना से रसूल ने अब की कमली वाले सुबह के शाम सौ अज दोपहर में क्यों आए नबी करीम ने फरमाया अबू बकर यार तैयारी करके रखी अज रात मदीने जाना है तैयारी करके बैठा लाओ अर्ज की कमली वाले आओ उठनिया भी तैयार ने रात दसन वाला अब्दुल्ला भी तैयार है खाना लेके आने वाला आमिर बिन फहीरा भी तैयार है सुने रोटियां पकाने वाली मेरी बेटी असमा भी तैयार नबी करीम ने बड़े राज के अंदर गल रखी है वाह अबू बकर
तेरी आत्मा तू सदके जावा इस रब से राज दे दो ही राजदान ने एक कमली वाला है एक अबू बकर दा खानदान अबू बकर दा सारा खानदान नबी तू जान बारल तैयार नौजवानों पूरे मक्के च किसे नु खबर नहीं अज रात कमली वाले मक्का छड़ के जा रहे अगर किसे नु खबर है खबर जेड़ा राजदार रसूल एडी राज वाला सामने किसे नु कन्नो कन खबर भी ना हो जाए सारा जमाना दुश्मन आ जाए उस राज दा मेरे नबी ने राजदार अबू बकर तो दे खानदान नु बनाया नौ जवान मेरे आका अकी रात मेरे टुरे सूरह यासीन दी तिलावत करते जा रहे नौ जवान सिद्दीक के अकबर दे घर आए अल्लाह ने रिजा फरमाया वजा अल्लाह मिन बैन ऐदी इंतजाम कौन कर रहा सिद्दीक दा खानदान हिजरत दी रात दा उस राह वल टुरना जिस राह ने आइंदा नस्लां ते कयामत तक दे मुसलमाना दे वास्ते एक राह मुतय्यन करनी है एक रियासत बननी है मुसलमाना वास्ते जिन्नू मदीना कहा जांदा है ये सिर्फ हिजरत नहीं कि सफर मक्के तो लेके मदीने तक सिर्फ सफर नहीं है मुसलमान ही पूरी कायनात दे महल्ले वकूल ते पूरी कायनात नु तब्दील करना सी एयो सफर जिदे बाद ओ रियासत कायम होनी है जिस रियासत ने ईरान फारस और दुनिया दी अबू बकर सिद्दीक हुन मेरे आका आए अबू बकर सिद्दीक दे घर ऊंटनिया दो तैयार पिछले जुमा तुसा सुनिया कि ऊंटा नु चरण वास्ते भी नहीं भेजदे किधर लेट ही ना हो जाइए मेरे आका आए फरमाया अबू बकर चलिए हुन मैं सफर शुरू करा भाई कौन है दिवाली जब टोरन लगे ना सिद्दीक के अकबर ने पता की किया बड़ी मोहब्बत वा सिद्दीक तेरे अजमत तू सदके जावा चूंकि मेरा उनवान हिजरत मदीना च किरदार है सिद्दीक मैं तुम किरदार अर्ज करना कि आपने किरदार कैसा अदा किया जिस दिन कलमा पढ़िया ना उस दिन सिद्दीक अकबर को 40,000 दिरहम सन कितने कितने हिजरत की रात 5 या 6 हजार दिरहम सन बाकी सारे नबी दी जुल्फां तो वार देते जदो आई ना हिजरत दी रात ते ए भी इकट्ठे करके नाल रख ले अंग्रेज मुअर्रख लिखदा है कि अबू बकर ते हजरत अम्मा खदीजा दो ही इस्लाम दे अंदर शख्सियत ने कि इस्लाम तो पहले इन वर्गा अमीर कोई नहीं सी पर सारी जिंदगी सारी दौलत मोहम्मद तो वारी ते जदो आखिरी वेला आया ते कफन दे पैसे भी नहीं सन सारा कुछ मुस्तफा तो कर देता 5 या 6 हजार दिरहम सन हजरत अबू बकर सिद्दीक कुल हिजरत वाली रात वो भी गठड़ी चनार रख ले तुसी गल नहीं समझे वरना सुभान अल्लाह दी छल आनी सी घर विच वडेरा बाप भी है जेड़ा अखां तो नबीना है घर विच आशा ते अस्मा वर्गियां बेटियां भी ने ते घर विच 6,000 ही दिरहम ते सारे नाल ला रहे नाल सारे लैले ने बेटियां ते बाप वडेरा घर च
कौल अंत वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबू बकर यार अपनी बेटियां बांध के भी थोड़ा जा माल रख जाओ तेरे बाप नु भी जरूरत होवेगी। अर्ज की मां जाओ ते नाना वाले मुझको दुनिया की दौलत नजर चाहिए अपनी पोतरी असमा नु बुला के ना ब्रह्मान लगे असमा वेखना तेरे अबे दे काम पता भी ये बाप वडेरा घर च धीआं घर च ने थोड़े जे पैसे छोड़ जा हुण अबू बकर दी औलाद दा काम वेख एक कुजे दे अंदर ठीकरियां पा के ना उपकड़ कपड़ा बंद के ते दादे को ले आई ते छनका के कान दे करीब कहंदियां दादा जी आ वेखो अबू जी छड़ के गए ने पैसे। बोलो सुभान अल्लाह बस सिद्दीक दा सारा खानदान ही वेख मुहम्मद अरबी नाल किवें दा इश्क करदा है कुजा छनका के कह लगी अबू जी छोड़ गए ने दादा जी अबू जी छोड़ के गए ने साडे वास्ते पैसे पता भी नहीं छोड़ के गए। बेटी ने भी गिला नहीं किया आख्या सोने तो वारिया सारा कुछ ग्रामी कदर हजरात इधर कौन है दिवाली अबू बकर सिद्दीक दे नाल हुजूर टुरे ना पैदल ऊंटनियां आमर बिन फामला नो दे के फरमाया कि तीन दिन बाद गारे सौर दे दरवाजे अगे ले आवे सारा इंतजाम सिद्दीक अकबर ने पहले किया हुजूर नो कोई तकलीफ नहीं। मेरे नबी अबू बकर सिद्दीक दे नाल जदों मक्के चो बाहर निकलन लगे ना एक बारी मुड़ के मेरे नबी ने मक्के वल वेख्या उगो की वाले कुर्बो जवार तो सियालकोट तो लाहौर तो दीगर इलाके तो तशरीफ लेके आने वाले चनेउड तो आने वाले हो 53 साल जिंदगी दे मक्के गुजारे हो मन मेरे नबी दा बचपन लड़कपन जवानी मक्के दी गलियां च गुजरे होवे ते सब तो वध के रब दा घर उस मक्के शहर दे अंदर होवे ईमानदारी ना दसो कौन है ते वाली ने केड़े दुखां नाल मक्का छोड़या होवेगा। सरकारे दो आलम ने जदों मुड़ के मक्के वल वेख्या ना ते काबातुल्लाह वल वेख्या अखां चतरू आलें दे वाली रोके फरमान लगे काबा मेरा दिल छड़ के जाओ नु दिल नहीं उ कर जाओ पर जे तेरे वासी मैनू फसन दे दे मोहम्मद नु कदे भी छड़ के ना जांदा पर एक दिन आवेगा काबा मैं मुड़ के आवांगा मेरे नबी काबे वल वेख के रोई जा रहे अबू बकर दी निगाहां नबी दे मुख ते लगियां ने ओ जवान मां केड़ा रंग पेश करा असीं लख रुपया लगा के काबा वेखन जाने आ अबू बकर काबा छड़ के जा रिया है अबू बकर नु पता सी इस काबे सिख नमाज पढ़िए लख दा सवाब जिथे मस्जिद नबी च नमाज पढ़िए उथे 50,000 दा सवाब असीं चाहने आ 50,000 दा लख बन जाए अबू बकर लख दा सवाब छड़िया रब दा काबा छड़िया रब दा रसूल नहीं छड़िया ओ जरा जाके तो सबर से पूछिए सिद्दीक लोकी लखां लख रुपए लगा के काबा वेखने आंदे ने तू ते काबा छड़ के जा रहे है पर मैं की होया जे मैं काबा छड़ के जा रहा मैं ते काबे दे काबे नाल जा रहा आख्या इथे नमाज पढ़िए लख दा सवाब है फरमाया मैं लख की करना के यार दा मुख नजरी ना सिद्दीक दा इश्क रसूल ते वेखो उन्हें एक बारी भी ये नहीं आख्या कमली वाले मैनू रहन दियो ना काबे ते मके मैं ते सवाब कमाना असी डबल शाह नू 50,000 दे के ना ते लख करा लेने है ना
ਉਹ ਲੱਖ ਛੱਡ ਕੇ 50,000 ਵੱਲ ਜਾ ਰਹੇ। ਸੁਣਨੀ ਮਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬੋਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਲੱਖ ਛੱਡਿਆ ਤੇ 50,000 ਵੱਲ ਟੁਰ ਪਏ। ਕਿਉਂ? ਅਖੇ ਲੱਖ ਕੀ ਕਰਨਾ ਜੇ ਯਾਰ ਦਾ ਮੁੱਖ ਨਜ਼ਰੀ ਨਾ ਆਵੇ। ਸਾਨੂੰ 50,000 ਕਬੂਲ ਹੈ, ਯਾਰ ਨੂੰ ਤਾਂ ਵੇਖਿਆ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਹਨੇ ਕਾਬਤੁੱਲਾ ਛੱਡਿਆ ਪਰ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ। ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ। ਵਾਹ ਇਸ਼ਕੇ ਰਸੂਲ ਤੇਰੀ ਅਜ਼ਮਤ ਤੋਂ ਸਦਕੇ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕਾਬੇ ਵੱਲ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਤੇ ਟੁਰ ਪਏ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨਾਲ ਨੇ। ਕਿਹੜਾ ਰੰਗ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ? ਅਬੂ ਬਕਰ ਤੂੰ ਤਨ ਮਨ ਵਾਰ ਦਿਮਾਗ ਇਸਲਾ ਕੇ ਤੋੜ ਨਿਭਾਇਆ ਨੇ। ਅਬੂ ਬਕਰ ਤੂੰ ਤਨ ਮਨ ਵਾਰ ਦਿਮਾਗ ਇਸਲਾ ਕੇ ਤੋੜ ਸਲਾਮੀ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ ਅੱਜ ਕਿ ਮਹੀਨਾ ਵੀ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਤਾਜਦਾਰੇ ਸਦਾ ਕਰਦਾ। ਨੌਜਵਾਨੋ ਇਹ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪੀਰਾਂ ਦਾ ਪੀਰ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪੜਿਆ ਲੈ ਅਬੂ ਬਕਰ ਤੂੰ ਤਨ ਮਨ ਵਾਰ ਦਿਮਾਗ ਇਸਲਾ ਕੇ ਤੋੜ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਆਪਣੀ ਖੋਲੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਪੜਿਆ ਜੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਤੂੰ ਤਨ ਮਨ ਵਾਰ ਦਿਮਾਗ ਇਸਲਾ ਕੇ ਤੋੜ। ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਰਾਤਾਂ ਵੀ ਦੋ ਨੇ, ਰਾਤਾਂ ਵੀ ਦੋ ਨੇ, ਪਾਪਾਂ ਵੀ ਦੋ ਨੇ। ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਰਾਤ ਇੱਕ ਮਿਰਾਜ ਦੀ ਰਾਤ, ਇੱਕ ਹਿਜਰਤ ਦੀ ਰਾਤ। ਰਾਤਾਂ ਵੀ ਦੋ ਨੇ, ਇੱਕ ਜਿਬਰੀਲ ਦੀ ਰਾਤ, ਇੱਕ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੀ ਰਾਤ। ਉਹ ਵੀ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਗਿਆ, ਇਹ ਵੀ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਉਹ ਸਵਾਰੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਉਹ ਸਵਾਰੀ ਬਣ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਸਿਦਰਾ ਤੱਕ ਗਿਆ, ਇਹ ਰੋਜ਼ੇ ਤੱਕ ਗਿਆ, ਉਹ ਰਾਤ ਤੱਕ ਗਿਆ, ਇਹ ਸਿਦਰਾ ਤੱਕ ਗਿਆ। ਮੁਕਦੀ ਮੁਕਾ ਦੇਵਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ, ਉਹਦੇ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਰੁਕ ਗਿਆ, ਇਹ ਤੋੜ ਤੱਕ ਗਿਆ। ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਮੈਂ ਸਵਾਸ ਤੇ ਪੜਿਆ ਅਬੂ ਬਕਰ ਤੂੰ ਤਨ ਮਨ ਵਾਰ ਦਿਮਾਗ ਇਸਲਾ ਕੇ ਤੋੜ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪੜਨਾ ਨਿਭਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਤੇ ਸਾਰੇ ਕਰਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਜਬਰੀਲ ਵੀ ਹਾਰ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਸਿਦਰਾ ਤੇ ਮੋੜ ਤੱਕ ਗਿਆ, ਇਹ ਮਦੀਨੇ ਤੋੜ ਤੱਕ ਗਿਆ। ਰਲ ਕੇ ਸਾਰੇ ਪੜੋ ਅਬੂ ਬਕਰ ਤੂੰ ਤਨ ਮਨ ਵਾਰ ਦਿਮਾਗ ਇਸਲਾ ਕੇ ਤੋੜ ਨਿਭਾਇਆ ਨੇ। ਬਕਰ ਤੂੰ ਤਨ ਮਨ ਵਾਰ ਦੇਵਾਂ ਜਿਸ ਲਾ ਕੇ ਹਿਜਰਤ ਜਦੋਂ ਆਈ ਨਾ ਮੇਰਾਜ ਦੀ ਰਾਤ, ਜਿਬਰੀਲ ਨਬੀ ਕੋਲ ਆਏ।
जदों आई ना हिजरत दी रात ते नबी सिद्दीक कोल गए जातां भी दो रातां भी दो ते बातां भी दो मेरे नबी सिद्दीक नूं लैके तुरे। अगली गल करां काबे नूं सलाम करके ना मक्कतुल मुकर्रमा नूं आखरी वारी हिजरत दी रात वेख के मेरे नबी तुरे हुण मदीने वल अचानक अगे गुजर गए थोड़ी दूर अगे अगे टुटते रहे फिर मुड़ के पिछे आए थे हुजूर दे ना पिछे पिछे चल रहे अचानक सिद्दीक ना नबी पाक दे दाएं तरफ आके दाएं तरफ चल रहे इधरों कदे इधर कदे हुन मंजर की है कदे सिद्दीक अगे कदे पीछे कदे दाएं कदे बाएं लैंदा चढ़दा दखन पहाड़ आसान पंजाबी सियालकोटी जुबान चाखा सिद्दीक हिजरत दी रात नबी दे दवाले इंज पे फिरदे ने जिवें परवाना शमा दे दवाले फिरदा है नहीं नहीं बल्कि सिद्दीक मेराज जे हिजरत दी रात नबी दे दवाले इंज पे फिरदे ने जिवें लोग काबे दा तवाफ नहीं करदे कदे अगे कदे पिछे कदे दाएं कदे पाएं दलाइल नबूवा च लिखा कि मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ना बड़ी हैरत ना जदों गौर कीता ना सिद्दीक कदे अगे चलदे ने कदे पिछे आ जांदे कदे दाएं कदे बाएं इहदी की वजह है कौन वाली ने फरमाया अबू बकर यार कभी अगे पीछे दाएं बाएं होना है होना है होना है होना है जिंदगी दी कमली वाली आ जो ते गुलाम दिल करदा पीछे पीछे चला सुने आ पीछे टुरदे आ टुरदे आ वेख लवे दिल विच शर्मावे चौल के जिदरों टुरदा जावे चानन करदा जावे चाल के जिदरों टुरदा जावे चानन ही करदा जावे सैयद आलम हुन मक्के दी गली च जा रहे अबू बकर सिद्दीक नाल ने इधर सरकार जा रहे उधर अबू जाल में होश आ गया अबू जाल सारे नु जगा के कह लगा उठो भाई उठो सारे उठ के बैठे ना एक कह लगा वेखो वेखो किधर टुरते नहीं गए एक अंदर जाती मार के कह नहीं नहीं लेटे नहीं लेटे अली ना नहीं जी लेटे ने चलो शुक्र है एक बंदा करीब तो गुजरिया कहन लगा भाई किधर उन्हें आख्या तेरों नहीं पता चुप शोर नहीं करना असी मुहम्मद के घर का मुआसरा किया जमाज अल्लाह कतल कर रहे उन्हें आख्या उधर टुर गए कहन लगे नहीं नहीं ओ खुद लेटे तेन गलती लग गई तू जा सुबह हो गए
एक ख्याल करके कहन लगा कि वैसे मोहम्मद इतनी देर सौंदे थे नहीं, उतर उठ के तहज्जुद पढ़ दे, आज क्यों लेटे? एक कहन लगा चेक ते करिए, जाके जदों अबू जहल ने इस तरह कंबल चुकया ते वेख के हैरान रह गया, बिस्तर मोहम्मद दा सुत्ता अली है। बड़े गुस्से नाल अबू जहल दे ते तेवर बदल गए ना, रंग उड़ गए सारे काफिरां दे। इन्ना इंतजाम कीता सी अज दी रात वास्ते, आ की बनी? अली अल मुर्तजा शेरे खुदा नूं अबू जहल बड़े गुस्से नाल कहन लगा, मुहम्मद कित्थे? हस के फरमान लगे, पहरा मैं पिया देंदा सा कि तू पिया देंदा सा? पहरा तू पिया देंदा सा? पुछदा मैनूं कित्थे ने? जा ढूंढ जाके। अबू जहल दीआं ते दौड़ां लग गईआं, रस्ते टुरिया टुरिया कहन लगा, जे लब्बे भी ना ते अबू बकर दे घर लब्बण गए। तुसी समझे कोई नहीं, अबू जहल वर्गा दुश्मन कोई नहीं, पर उन्हूं भी पता सी सिद्दीक वर्गा मुहम्मद दा सज्जन कोई नहीं। कहन लगा जे होए ते उत्थे ही होणगे, तौड़ो अबू बकर दे घर वल। घर में आके जब दरवाजा खड़काया, हजरत अस्मा बिनते अबू बकर, हजरत अम्मा आयशा सिद्दीका दी बहन, कदे इंशाल्लाह वक्त मिले मैं तुहानू आप दी शान सुनावांगा। अस्मा बिनते अबू बकर ने नबी करीम ने प्यार किवें अदा कीता है, खानदान ने अबू बकर दे खानदान ने नबी पाक ने किवें इश्क कमाए। किरामी कदर हजरात जाके ना ते अबू जहल ने दरवाजा खड़काया, अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने दरवाजा खोलिया, बड़े गुस्से ना अबू जहल कहंदे, मुहम्मद कित्थे ने? तेरे अब्बा जान कित्थे ने? आप कसम उठा के कंध फरमा दिया, अल्लाह की कसम मैनू नहीं पता कि मगर आप दे मुतल्लक मैं किताब च पढ़िया, क्या फरमा दिया, मैनू वाकई नहीं सी पता किसे ने। पर जे कदे पता भी होगा ना दसना, मैं फिर भी कोई नहीं, ये ते पता ही नहीं सी ना, पता भी होंदा ते मैं नहीं सी दसना। अबू जहल ने जोर न थप्पड़ मारिया, सीरत निगार लिख देने इतने जोर न जालिम ने थप्पड़ मारे कि हजरत अस्मा बिनते अबू बकर दे कान दी बाली जमीन ते डिग पई। इतने जोर न जालिम ने थप्पड़ मारा, परवाह अस्मा बिनते अबू बकर तेरे हौसले तो सदके, सिद्दीक दी बेटी सी ना, दसया कोई नहीं? अबू जहल कहन लगा, जल्दी करो, खोजी नूं बुलाओ। दो खोजी बुलाए गए, एक दा नाम इब्ने हलाल अल खुज़ाई, ये पैरां दे निशान वेख के ना ते खोज लगाउण दा बड़ा माहिर सी, खुज़ा कबीले दा सी। इन्हूं बुला लिया गया कि मुहम्मद नूं ढूंढ। हुण गिरामी कदर हज़रात, उधर अबू बकर सिद्दीक मेरे नबी दे नज़द नाल नाल जदों टुरे ना, सरकार दे दवाले फिरदिया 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 जदों मक्के दे बाहर आए ना, ते आए ते ओह गारे सौर ते जाणा सी ना, ख्याल आया कमली वालिया, तेरे तेरे खुदा दे अरशां ते फिरन वाले नरम ते नाजुक जे कदम, ते मक्के दे नुकीले पत्थर, ते किधरे कोई पत्थर मेरे माही नूं चुभ ना जावे, ते या रसूल अल्लाह आ मेरी कंड ते नहीं आ जांदे? आया जरा मैं तुहानूं कंधाड़े चुक लवां, लज़त लिया जे बाद दी, आओ मैं या रसूल अल्लाह तुहानूं ना कंधाड़े चुक लवां। जदों आए से ना फतह मक्का दा दिहाड़ा, ते मौला अली नूं हुज़ूर ने फरमाया, बुत तोड़ ते अली ने आख्या कि अब कमली वालिया मैं अली हाँ, तुसी नबी हो, तुसी मेरे मोढ़िआं ते आओ ना, ते मैं तुहानूं कंधाड़े चुक लवां ते बुत तुसी तोड़ो। हुज़ूर ने फरमाया, है तू अली है पर नबी दा पार नहीं चुकिया जाणा। पर जदों आई ना हिजरत दी रात, ते गारे सौर ते जावण लग्गिया, सिद्दीक ने अर्ज़ कीती ना, आओ जरा मैं तुहानूं चुक लवां ना यार रसूल अल्लाह, कंधाड़े चुक लवां। उठे नहीं नबी फरमा के सिद्दीक तेरे को नबी का पार नहीं चुकिया जाना, चुप करके मेरे नबी ना सिद्दीक दे कदाड़े चढ़ गए, ते उम्मत नु दसिया के उम्मत मेरी याद रखे, मेरे बाद जिन्ने नबुवत दा पार चुकना है वो अबू बकर ही चुकना है। अफ़ज़लुल ख़ल्क़ बाद लंबिया, नबियां दे बाद जी दा पहला नंबर है अबू बकर सिद्दीक। किसी को कंधाड़े तुसा बचपन च चुके होवे या किसी के कंधाड़े बैठे होवो, तो तुहानू गौर करो तो पता चले कि जो कंधाड़े को चढ़ाता ना किसी को, मंजर की होता है, वह इस तरह करके लतां दे विचों दी बाजू गुजार के संभाल लैंदा, ते जिहड़ा पिछे बैठा होवे ना वो इस तरह हौला बोले। वैसे हुण सिद्दीक ने जदों नबी नूं कंधाड़े चुके होवेगा,
ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਸਦੀਕ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਜੱਫਾ ਮਾਰਿਆ ਤੇ ਪਿੱਛੋਂ ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਨੇ ਸਦੀਕ ਨੂੰ ਤੇ ਮੰਜ਼ਰ ਪਤਾ ਕੀ ਬਣਿਆ ਨੌਜਵਾਨ ਮੰਜ਼ਰੇ ਬਣੇ ਅਸੀਂ ਨਾ ਸਦੀਕ ਦਾ सीने नाल लग गई है जो कुछ खुदा ने मेरे सीने च रखिया सी सारे ही अबू बकर दे सीने च रख अबू बकर अबू बकर बोलो सारे सारे सुभान अल्लाह। अच्छा हुन सिद्दीक ने उठाया नबी नू जेड़ा नबी नू मोड़े ते चुके ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵੀ ਗੁਲਾਮ ਤੇ ਫਤਿਹ ਮੱਕਾ ਦੇ ਦਿਹਾੜੇ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਨਬੀ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਬਹਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵੀ ਗੁਲਾਮ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਨਬੀ ਬੈਠੇ। ਅੱਛਾ ਉਂਝ ਅੱਛਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁਮਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਲਾਲ ਨਬੀ ਦੇ ਕੰਧਿਆਂ ਤੇ ਬੈਠ ਜਾਵਣ ਤੇ ਉਹ ਬਣਨ ਜੰਨਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰ। ਬਈ ਜਿਹੜੇ ਨਬੀ ਦੇ ਕੰਧਿਆਂ ਤੇ ਬਹਿ ਜਾਣ ਉਹ ਜੰਨਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਕੰਧਿਆਂ ਤੇ ਇਹ ਨਬੀ ਬਹਿ ਜਾਏ। ਹੁਣ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾਂ ਕੁਰਾਨ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਵਿੱਚ ਫਰਮਾਇਆ ਵਲ ਆਦੀਆਤਿ ਦਬਹਨ ਫਲ ਮੂਰੀਆਤਿ ਕਦਹਨ ਫਲ ਮੁਗੀਰਾਤਿ ਸੁਬਹਨ ਫਅਸਲ ਬਿਹਿ ਨਕਅਨ ਫਵਸਤਨ ਬਿਹਿ ਜਮਅਨ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕਸਮ ਹੈ ਜਦੋਂ ਘੋੜਾ ਦੌੜਦਾ ਹੈ अल्लाह फरमाए कोई आम घोड़े ते नहीं ना ये ओ घोड़े ने जिन्ना ते बैठ के मुहम्मद दे सहाबा जिहाद करन जांदे ने। अर्ज कीती या अल्लाह है ते फिर भी जानवर ही ना है ते घोड़ा ही ना। अल्लाह ने रिजा फरमाया वल्ला दियाति तबहन फल मुदिया कि कद हन फल मुगीरात सुभान फहतर नबी नकात बाबा सत नबी जम्मा। अल्लाह ने फरमाया मैं धूड़ दिया कसमा नहीं चुकदा। अल्लाह फरमांदा धूड़ दा ताल्लुक घोड़े दे सम नाल सम दा ताल्लुक घोड़े दे पैरां नाल पैरां दा ताल्लुक घोड़ियां नाल घोड़ियां दा ताल्लुक पेट नाल पेट दा ताल्लुक कमर नाल कमर दा ताल्लुक काठी नाल काठी ते सहाबी बैठा है ओदा रिश्ता मुहम्मद नाल कसमा चुकनियां पै जांदियां। अच्छा जेड़े घोड़े ते सहाबी बह जाए उस घोड़े दे पैर दी धूड़ दी कसम रब चुके ते जेड़े सिद्दीक दे मोड़े ते कमली वाला बैठा है नहीं बोले तू सा मेरे जुमले दी कदर क्यों नहीं की थी। अगली गल दसा जे मैं तुहानू सिर्फ सवारियां सुनाईयां ना सवारियां ते पूरा जुमा दरकार है सिर्फ सवारियां सुनावा तुहानू मगर एक दो सुन लो। सिद्दीक नबी दी सवारी बन के हजूर नु कंधियां ते चा के एक दिन ना जिबरील हजरत मूसा नु आए अपनी घोड़ी ते बैठ के जंती घोड़ी ते बैठ के मिलन वास्ते गलबात हुई कोहे तूर ते सामरी जादूगर छुप के बया बिखे दरख्त दे पीछे छुपया सामरी जादूगर
ने देखा कि जबरील आए हजरत मूसा अलैहि सलाम दे कोल ते घोड़ी ते बैठ के आए। जदू जबरील अमीन चले गए ना ते सामरी जादूगर जालिम निकलिया और जिथे हजरत जबरील दी घोड़ी दे पैर दे सोम लगे सन ना खुर लगे सन इस जालिम ने उथे मिट्टी उठा ली। मिट्टी उठा के ने जाके एक सोने दा बछड़ा बनाया गाय दा बच्चा उदे मुंह दे विच जदों इन्हें मिट्टी डाली ना जबरील दी घोड़ी दे पैर दी ते ओ बछड़ा जिंदा हो गया। ओ बोल पिया कौमे बनी इसराइल ने सजदा किया कह लगा आ वेखो मैं तुहानू कितना बड़ा कारनामा दिखाया कि सोने का बछड़ा मैं जिंदा करके दिखा देता है। यार जेड़ी घोड़ी ते जबरील बह जाए उस घोड़ी के पैर की तूड़ दे विच जिंदगी है नहीं समझे ते जबरील कमली वाले का खादिम ते जिदे खादम दी घोड़ी दे पैर दी धूड़ दे विच जिंदगी है ओ नबी जेड़े सिद्दीक के अकबर दी मोड़े ते सवार हो गया होवे ओ सिद्दीक कोई मर सकदा है ओ कमली वाला जेड़े सिद्दीक दे मोड़े ते बह जाए इत्थे ते जिंदगी जबरील दी घोड़ी दे पैरां दी धूड़ दे विच ओ ते खादिम है मेरे नबी दा। नौजवानों सिद्दीक जद चुकया ना मेरे नबी नु मोड़ियां ते कौमे बनी इसराइल ना एक तलाब विच गुसल करदी सी ते कपड़े उतार के ना ते एक दूसरे दे सामने ए बे लिबास ते बे पर्दा होके नहांदे सन। हजरत मूसा नबी सन ना ते नबी हया वाले होंदे ने आपने ना तहमत मुबारक बंद के कपड़े समेत नहाना ते बनी इसराइल ने मजाक करने वेखो कपड़े नहीं उतार दे जिदे च ऐब होवे नबी ते नहीं आउंदा ते जिहड़ा नबी होवे उहदे च ऐब नहीं आउंदा। बनी इसराइल वाले आखे लगदा मूसा दे जिस्म च माज़र दा कोई ऐब है इस वास्ते कपड़े नहीं उतारदा ओदी गैरत ने बर्दाश्त ना कीता। मूसा दी गैरत ते कपड़े नहीं उतारने पर ओदी गैरत ए आखे कि मैं हुण अपने नबी दी इज्जत दे उते सौदेबाजी ते नहीं ना होवण देनी को गल्ला मेरे यार नु करे। एक दिन मूसा अलैहि सलाम ने वेख्या कोई नहीं देख रहा आपने कमीज उतार के एक पत्थर ते रखी ते गुसल करन लग पे पत्थर दौड़ लगा दित्ती पत्थर दौड़ पिया मूसा अलैहि सलाम पत्थर दे पीछे पीछे ओ मेरे कपड़े दे जा ओए मेरे कपड़े दे जा पत्थर शहर विच आ गया आके पत्थर अगे अगे ते हजरत मूसा पीछे पीछे सारे बाजार दियां गलियां फिर लिया जदों सारी दुनिया ने मूसा दा जिस्म वेख लिया ते पत्थर रुक गया आपने कपड़े पहने ते बनी इसराइल वाले हाथ जोड़ के कहन लगे असी समझदे सा तेरे जिस्म च ऐब है पर तेरे वर्गा ते सोहना ही कोई नहीं। अच्छा जेड़े पत्थर दे उत्ते मूसा दी कमीज आ जाए वो पत्थर दौड़न दी ताकत आ जाती है। अच्छा जब सिद्दीक ने कमली वाले ने चुकिया होगा सिद्दीक किवें दौड़े आने के पाड़ ते अगली लुत्फ की गल सुनावा मैं जब पहली बार गया ना मक्का शरीफ मेरे एक पठान पीर भाई ने तो वह मैंने गारे सौर से जो ज़ियारत ले लैके गए तो कह लगे आसी साहब मैंने तकरीबन 35 साल हो गए ने मैं मक्का शरीफ रहना तो लुत्फ की गल सुनावा मैं कह जी कह लगे आसी साहब जब मैं नवा नवा मक्के आया ना तो पुराने बुजुर्ग अरबिया मैंने दसिया कि जो सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो नबी पाक नूं लैके गारे सौर से चढ़े सन ना तो आप सीधे नहीं सर तुर पे नहीं नहीं आपने अपनी कंड कर ली गार वल उल्टे चढ़ना शुरू हो गए उल्टे चढ़ना शुरू हो गए उत्थे ते सीधा नहीं चढ़िया जाता ते चुकया नबी नूं ते उल्टे चढ़ रहे मैं आख्या जी उल्टे क्यों कहन लगे ए मैं भी पुछया सी ते उन्हें आख्या दो वजह ने एक वजह ते ए सी ना माजाक दे नैना वालिया जे कोई काफी ढूंढदा आ जाए ते पैरां दे निशान वेखे क्योंकि उन्होंने पता सी खोजी बड़े मशहूर ने इत्थों दे उन्हें कदमा के निशान वेख वेख के पिछे आना है पर जो वेखेगा ना खोजी कदम तो इधर जा रहे हैं वाह सिद्दीक तेरी फरासत तो भी सद गए जाओ
ते दूसरी वजह ए सी के को पिछू आके कोई मेरे नबी दा दुश्मन मेरे नबी ते हमला ही ना कर दे। नबी नू कर लिया कंड वल ते आप कर ली कंड गार वल ते चेहरा कर लिया। इधर जे कोई आवे ते कमली वाले फरमाया जी सिद्दीक अपने ठोडी मुबारक इत्थे रखिया जी इस तरह नबी ने संभाले हजूर ने पिछू जप्पा मारिया थोड़ी ना हजूर ने इत रख ली फरमा क्यों जी आख्या रात अंधेरी राह ना जाना ते दूर सजन दा डेरा कमली वाले दूर जाना है रात अंधेरी है ते कमली वाले रख नजरा चेहरा इत्थे तेरे मथे दी नूर दी लाट पैंदी जावे सिद्दीक रस्ता रस्ता लभदा जावे तेरा भी दुख आरबे गड़ी रहमतुल्ला अलैह फरमा दे ले सूरज बागे सूरज बागे इमरानी कसूर मेरा कोई नहीं पर अजे मैं फैसला बाद जाना है।